हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर न्यू वीडियो। आज के इस वीडियो में मैं जिन बच्चों का सीपीटी मतलब कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट जिनका होगा, जो कलर के लिए भी, स्टेनो के लिए और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल या स्टेनो सभी के लिए होगा। ठीक है, आज की इस एक वीडियो में मैं आपको पूरा स्प्रेडशीट जितने क्वेश्चन की संभावना रहती है, जितने क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं और जो क्वेश्चन पहले एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं उनके ऊपर मैं ये पूरा वीडियो मतलब उसके अकॉर्डिंग पूरा वीडियो बनाऊंगा। और सारे क्वेश्चन जितने भी बच्चों के डाउट होते हैं, जितने भी मतलब कमेंट्स वगैरह आए थे उनके अकॉर्डिंग, और जितने क्वेश्चन पहले एग्ज़ाम्स में आए हैं उनके अकॉर्डिंग मैं ये नया ये वीडियो लेके आया हूँ। इसमें आपको सारे क्वेश्चन मिलेंगे, ये आपको जितने स्क्रीन पे दिख रहे हैं और इनके अलावा भी जितने क्वेश्चन होते हैं मैं आपको सारे एक वीडियो में करवाऊंगा। उससे पहले आप कोशिश करें कि ये जो टेबल मैंने बनाई है इसको आप बनाएं और इसको सॉल्व करके देखें। इसका फॉर्मेट आपको जब एग्ज़ाम होता है तो ऐसा मिलेगा, मतलब उसमें आपको जो मतलब ऐड वगैरह करना होता है पूरा इसी में करना होता है। आपको ये शीट पे दे दिया जाएगा और इसी में जो चेंजेस होते हैं वो आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग करते रहना है। जो आपका एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन वगैरह रहते हैं, जो आपको क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा वो ऐसा रहता है आपका, बिल्कुल सेम ऐसे ही होगा इसी टाइप से। यहाँ पे आपका जो जो स्टाफ जो बोर्ड जो आपका एग्ज़ाम ले रहा है उनका नाम वगैरह दिया होगा, जैसे कोर्ट का होगा तो यहाँ पे दिया होता है पूरा आपको, और ये आपको शीट मिलती है। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिए होते हैं, ये आपका बनाया हुआ तो टेबल उस पर ये आपको सेम जैसा इस पे दिया गया होता है उसी वैसा ही आपको टेबल में बना के उसमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको सारे चेंजेस करने होते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन दिया होगा उसके अकॉर्डिंग मतलब ये आपको चेंजेस करते रहना है और शीट में आगे आगे चलते रहना है। एक चीज़ ध्यान रखिए, जैसा फॉर्मेट टेबल में दिया गया है आपको बिल्कुल ही वैसा बनाना है। जैसे ये बोल्ड दिए गए हैं यहाँ पे मंथ वगैरह, ये जो कार के नेम्स वगैरह हैं, सेल्स वगैरह, ये सेंटर लाइन है, ये आपको बिल्कुल सेम ऐसा का ऐसा एज इट इज़ बनाना है। और इसके बाद आपको जो चेंजेस रहते हैं वो करने होते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको ये क्वेश्चन अटेंड करने होते हैं। क्वेश्चन कुछ एग्ज़ाम्स में एक एक नंबर के भी होते हैं और कुछ एग्ज़ाम्स में एक से ज़्यादा नंबर भी रहता है एक क्वेश्चन का, तो उसके अकॉर्डिंग आपका एग्ज़ाम रहता है। आप कोशिश करें इस टेबल को बनाएं और जितने भी क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं आप एक बार कोशिश करें खुद से बनाने की। और अगला जो वीडियो होगा वो उसमें मैं आपको ये पूरे क्वेश्चन सोल्व करवा दूँगा और जो आपके डाउट्स रहेंगे वो मैं आपको बता दूंगा। इसके अलावा जो बेसिक्स होते हैं वो मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगा, तब तक आप ये करके देखें। और जो आपको ना समझ में आता है, जिस क्वेश्चन में आप अटकते हो या जो चीज़ को आपको पूछना होता है वो आप कमेंट ज़रूर करें। मैं नेक्स्ट वीडियो जो डालूंगा उसमें पूरा आपका जो क्वेश्चन रहते हैं उनके ऊपर और जो क्वेश्चन मैंने इसमें दिए हैं इनके अकॉर्डिंग आपको मैं पूरा टेबल पूरी वीडियो लेके आऊँगा। वीडियो थोड़ा लेंथी होगा वो, तो आपका एक वीडियो में पूरा क्वेश्चन जो रहता है, जो डाउट रहता है, सारे क्लियर कर दिए जाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा, तब तक आप ये करके देखें। नेक्स्ट वीडियो कल ही अपलोड हो जाएगा। थैंक यू। और हाँ, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि